अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं तो अजमल शाह तुम देखते पे अजमल टीवी हासिलपुर। आज जनाब बाएँ से दो बच्चों की बकरी माशाल्लाह लैके आ रहे हैं जनाब। काली मक्खी जी ने इसलिए जनाब दो बच्चे न ते माशाल्लाह दोवें ही बकरे ते कीमत भी जनाब बिल्कुल ही मुनासिब कीमत है जनाब। भाई मैं तसल्ली ना चेक करा देना तो साढ़े चैनल सब्सक्राइब कर लो, नाल घंटी दबा लो ताकि हर अपनी नवी वीडियो बाएँ तक सब तो पहले पहुँच रहे। पहला नंबर जनाब बकरी का माशाल्लाह काद चेक करो, माशाल्लाह कादे जी चंगी जिसामत है जी, माशाल्लाह बहुत ही प्यारी जनाब। दूसरा सूआ इस टाइम जनाब सूई खलोती है। ए कलर चेक करो माशाल्लाह बेहतरीन कलर। बाकी दुध की गल की दुध भी माशाल्लाह चंगा जनाब, चंगे दुध च माशाल्लाह हवाना चेक कर लो। बाकी मैं तुम तसल्ली ना चेक करा देना मेरा भाई। ये कोई खाड़ी वजह है बिल्कुल जनाब, ताज़ा दुध है जनाब, तकरीबन 1 घंटे पहले का। बाकी नक नुके जी माशाल्लाह चंगी है, आखी चीटी है माशाल्लाह, कान भी लंबे तो चौड़े और मुँह भी जनाब छिगी, यानी दूसरा सूआ इस टाइम जनाब सूई खलोती है। बच्चे जनाब तले दो में बकरे पहले बच्चे चेक करा देने भाइयों को। माशाल्लाह जी बच्चे चेक करो, वाइट मक्खी जी ने जनाब कमाल दे माशाल्लाह, काले मक्खी जी लंबाइयाँ वाले पूछ लंबे नस्ली सिर्फ 2 महीने बच्चे ने सामो बकरी की कीमत ला जैसे बच्चे जनाब बकरी दोबारा क्रॉस हो जासी। ये जनाब पट्ठे पुट्ठे भी खावन वाले बाकी भाई चला फिरा के चेक करा दें, दुध पिवा के चेक करा देने। जेड़ा भाई खरीदना चाहता जनाब आज का मुनासिब रेट जनाब 55,000 की दोनों बकरी लाग सी बच्चे समेत 55,000 की। नंबर स्क्रीन पर कॉल नंबर भी है, व्हाट्सएप भी है, इससे मेरा भाई रब्ता करके खरीद सकते हैं। अल्लाह हाफिज़।